कर चुके हैं, 3 बार हम वन वे जाम कर चुके हैं और कई बार हम मसाल जुलूस निकाल चुके हैं। अभी भी हमारा सिटिंग मिनिस्टर मुख्यमंत्री जी अभी जागे नहीं है, तो इस धरने के माध्यम से हम अपने मुख्यमंत्री जी को स्पष्ट शब्दों में चेतावनी देना चाहते हैं। 1 हफ्ते के अंदर अंदर आप हमारे पीड़ित लोगों का जो पैसा है उसे सम्मान सहित आपातकाल राहत को घोषित करके उनका पैसा वापस कीजिएगा, अन्यथा हम लोग सड़कों पे और 4 धाम यात्रा को बाधित करने के लिए मजबूर होंगे। और ये माँ बहन बेटियाँ इतने फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं कि ये आत्मदाह करने के लिए मजबूर हो चुके हैं। तो हम सीएम धामी के आवास के, अगर हमें ऐसा करना पड़ेगा तो हम सीएम धामी के आवास के बाहर से आत्मदाह करने के लिए मजबूर हो जाएंगे। इसकी सारी जिम्मेदारी हमारी राज्य सरकार की है, हमारी केंद्र सरकार की है। बहुत से लोग कह रहे हैं कि बोला आप फंसे क्यों, तो हम पूछना चाहते हैं कि हमारे सरकारों ने इस ठग कंपनी को लाइसेंस दिया क्यों? यदि लाइसेंस दिया तो इसकी मॉनिटरिंग क्यों नहीं की? यदि मॉनिटरिंग नहीं की तो इसको भागने कैसे दिया गया? अब जब जनता सड़कों पे अपनी आवाज़ उठा रही है तो जनता की आवाज़ क्यों नहीं सुनी जा रही है? आखिर हमारे पत्थर में बैठे लोग कर कह रहे हैं वहाँ पे? क्या वो यह कहना चाहते हैं कि हमको कुछ नहीं पता? यदि उन्हें कुछ नहीं पता तो ऐसे नालायक लोग हमारे पद कदों पर बैठने के लायक नहीं है। हम स्पष्ट शब्दों में कहना चाहते हैं या तो भुगतान करो या पत्थर खाली करो, अन्यथा हमें बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं इस प्रकार के लगातार माँ बहन बेटियों का शोषण हो रहा है। आप लोगों ने देखा होगा कि काली टिहरी में एक सिमरन बेटी के साथ अत्याचार हुआ, उससे पहले नैनीताल में एक बेटी के साथ अत्याचार हुआ। लगातार माँ बहन बेटियों के साथ अत्याचार हो रहा है और हमारा शासन प्रशासन ऐसे सो रहे हैं कि जैसे समाज में कुछ हो ही नहीं रहा हो। तो ये बहुत ही ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण बात है और 25 लाख निवेशक हमारे उत्तराखंड में पीड़ित हैं। इसका अर्थ यह है कि बहुत ही ज़्यादा महाघोटाला, आर्थिक संकट उत्तराखंड में आ चुका है, वो भी हमारे शासन प्रशासन के नाक के तले। पौड़ी पुलिस ने तो कार्रवाई कर दी, पौड़ी पुलिस करी तो हमने आरोपियों को पकड़ के जेल में भेज दिया गया। कार्रवाई तो तब करें ना जब हमने आंदोलन किया। उनकी ड्यूटी पहले नहीं बनती थी, क्यों हमें आंदोलन करना पड़ता है हर विषय के लिए? बेटे अंकिता के लिए भी अभी तक हम आंदोलन नहीं कर रहे हैं। यदि हमें आंदोलन ही करके करना है कामकाज तो छोड़ दीजिएगा ये पद, ताला लगा दीजिएगा जिला मुख्यालयों पे। क्यों हमें सड़कों पे आना पड़ता है? क्यों मातृशक्ति को या हमारे आम जनता को अपने लहू सड़कों पे बहाना पड़ता है? जब तक हम अपनी आवाज़ न उठाएं, जब तक हम सड़कों पे लहू न बहाएं, तब तक ये जागेंगे नहीं। यदि नहीं जाएंगे तो कुर्सी खाली करो। क्या करें पद में बैठ के भाई? आप नाम सरस्वती किस प्रकार से देखते हैं आप पूरे मामले? देखिए, ऐसा है कि जो हमारी सरस्वती बहन है वो इस आंदोलन का नेतृत्व कर रही है और ऐसा नहीं है कि केवल पौड़ी में वो आई है। आपने देखा होगा कि श्रीनगर में, कीर्तिनगर में, ऋषिकेश में, देहरादून में, हर जगह ये आंदोलन जो है मुख्यमंत्री आवास तक पहुंचा हुआ है। और बात इतनी छोटी नहीं है कि पुलिस ने गिरफ्तारी कर दी है। ये घोटाला पूरे भारतवर्ष के स्तर पर मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश होते हुए उत्तराखंड आया। उत्तराखंड जब ये आया तो उत्तराखंड की सरकार का ये दायित्व था कि अगर भारत सरकार के एग्रीकल्चर मंत्रालय ने इसे परमिट दिया हुआ है तो इसका मतलब ये लीगलाइज ढंग से काम कर रहा था। इसी वजह से जो है लोगों ने इसमें निवेश किया। अगर LUCC फर्जी है तो भारत सरकार का एग्रीकल्चर मंत्रालय भी अपने आरोपों से नहीं बचता, वो भी फर्जी है। इसका मतलब अगर वो फर्जी है तो फिर तो भारत सरकार ही फर्जी है। तो भारत ये आरोप सीधा भारत रुपए की ठगी करके भाग जा रही है। तो हमारा तो सीधे निवेदन मुख्यमंत्री से है और मुख्यमंत्री अगर कुछ नहीं कि वहाँ पर लगातार तीर्थ यात्री जा रहे हैं, वहाँ पे अलकनंदा नदी पर रिवर ट्रेनिंग और ड्रेजिंग के वहाँ पे पट्टे दिए जा रहे हैं। तीर्थ यात्री कह रहे हैं कि कैसी ये सनातनी सरकार है कि अवैध खनन यहाँ पे श्रीनगर में करा रही है। मैंने DM साहब को रिप्रेजेंटेशन दिया, कुछ नहीं हुआ। अगर कोई यहाँ उत्तराखंड सरकार में कोई कुछ नहीं करेगा तो भारत सरकार पे आरोप है। हमारे अमित शाह जी से निवेदन है, जो गृह मंत्री है, कि इतना बड़ा पूरे देश के स्तर पे घोटाला हो गया और आरोपी फरार हैं, गायब हैं। पुलिस ने जो कार्रवाई की है, चंद आरोपियों को जो पौड़ी में थे उनको पकड़ लिया, उससे बात नहीं बनती। बात तब बनेगी कि जब इसके जो मेन कल्प्रिट है वो एग्रीकल्चर मंत्रालय में भी हो सकते हैं जिन्होंने लाइसेंस जारी किया। इन सबको पकड़ के बंद करना होगा और इनका जो पैसा है ये रिकवर करके इनके खातों में वापस करना पड़ेगा। ये लड़ाई केवल इतनी नहीं कि आप अपराधियों को पकड़ लेंगे, क्योंकि गरीब जनता है, इसका बहुत छोटा निवेश ये कर पाती है। 1000 2-2 मैं अपनी बात बताऊं कि मेरी माँ, स्वर्गीय माँ ने, उसने भी निवेश किया मेरी माँ ने। तो मेरी माँ इस दुनिया में नहीं है और वो किस्तें मैंने भी भरी, तो कहीं ना कहीं मैं भी पीड़ित हूँ इसका, LUCC का। मेरी बहन पीड़ित है। ऐसा नहीं कि पढ़े लिखे लोगों ने निवेश इसलिए किया क्योंकि ये भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त था। अगर फर्जी है तो ये सरकार की जिम्मेदारी है और हम इस लड़ाई को जो है अंतिम दम तक लड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि छोटी लड़ाई है,
क्योंकि जो पैसा गया है, लोगों की जिंदगियां बर्बाद हो गई हैं। लोग अपने बच्चों की शादी नहीं कर पा रहे हैं, मकान नहीं बना पा रहे हैं, बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहे हैं। तो ये इतनी छोटी बात नहीं है। और उत्तराखंड क्रांति दल इस लड़ाई को अंतिम सिरे तक जाके लड़ेगा, इसको छोड़ेगा नहीं। और भविष्य में 2027 में अगर तब तक न्याय नहीं मिलता, ये 2027 का चुनावी मुद्दा भी होगा। पुष्कर सिंह धामी जी नोट कर लीजिए इस बात को। बिल्कुल बिल्कुल। जहाँ भी लड़ रहे हैं समाज के लिए लड़ रहे हैं, फर्जी मुकदमे लगाए जा रहे हैं। पौड़ी पुलिस जो है कुछ तो कर नहीं पाती है, हमें हिस्ट्री सेटर बताती है। आशुतोष नेगी को पौड़ी की जनता बताए कि आशुतोष नेगी कौन सा हत्या आशुतोष नेगी ने करी, कौन सी बलात्कार आशुतोष नेगी ने किया। जो व्यक्ति अंकिता भंडारी के लिए लड़ रहा है वो हिस्ट्री सेटर हो गया, तो नेगी नहीं खड़ा है। और इसका समय आने पर जनता उनको जवाब देगी। एक बात कहीं ना कहीं आप लोग यहाँ पे समर्थन देने आए हैं, तो क्या लगता है कि तमाम जो चाहिए हमारे देखिए, बॉडी पुलिस का कहना अगर ये है कि उन्हें आरोपियों को पकड़ने तो ये मामला यहीं तक खत्म होगा। क्योंकि हमारी ये जो ये बहनें हैं, ये माताएं हैं, पर भीड़ इकट्ठा करनी होती है। जब कोई कार्यक्रम आपको करना होता है तब आप मैसेज कर देते हैं समूह के माध्यम से कि अपनी पीली साड़ियाँ पहन के और नथ पहन के, गुलबन पहन के वहाँ पर आ जाना उस दफ्तर पे। क्या हमारे, मैं पूछना चाहती हूँ सरकार से, क्या हमारी माँ बहनों की कीमत सिर्फ उन्होंने ये भीड़ का हिस्सा बना रखा है? तो धामी जी को ये हिस्सा जो है, जब तक ये हमारा साथ नहीं देंगे, वो तो अपनी कुर्सी तोड़ने पे लगे हुए हैं, अपना इजाफा करने पे लगे हुए हैं। और हमारी माता बहनों की योजना चला रहे हैं, कोई बहनों द्वारी एक योजना चलाई थी बीच में। क्या ये योजना चलाने से हमारी माँ बहनों की सुरक्षा है? मैं कहती हूँ धामी जी खेत जाइए, अभी भी हमारी ये महिला शक्ति रुकने वाली नहीं है, थमने वाली नहीं है, ये जाग गई है। और जब तक हमारी इन बहनों को पूर्ण तरह से इनका पैसा वापस नहीं मिलता, मैं इन मातृ शक्तियों से भी कहना चाहती हूँ, हमने पहले भी आपके साथ थी और लास्ट टाइम तक हम आपके साथ रहेंगे। आप अपनी ये जंग जारी रखना, ये जंग से नहीं होगी तो नहीं होगी। फूल नहीं चिंगारी है, फूल नहीं चिंगारी है। अगर पैसा नहीं मिलेगा तो हमारे घर बर्बाद हो जाएंगे। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इसी दिन के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आप उनके के लिए तैयार हो रहे हैं सर। बहुत परेशान है, इसी मंत्रालय भारत सरकार द्वारा हमारे पास हमारे पास इस विश्वास पे हमने काम किया, वरना हम क्यों काम करते? शांति रखो। अगर हमेशा हो तो हमारा भी, लेकिन भारत सरकार है वो इसलिए हम किसी चीज में हमने काम किया। अभी तो 100 करोड़ काट जल्द से है ना, खाना हक होना इसका मतलब पूरी की तरफ सरकार इन्वॉल्व है। सरकार देगी हमें, जहाँ से हमारी जनता मरती है। लेकिन ये आप देखिए, इसमें जो है मैं खुद पीड़ित हूँ, क्योंकि मेरी स्वर्गीय माँ भी इसमें निवेश करती थी और हजार रुपए निवेश करती थी। और मैं साल में 2-3 साल तक चलाया होगा तो 50,000 के लगभग 50,000 रुपए मिल गए। उससे मेरी माँ का जन्म नहीं पड़ा कि ये ठीक है। और इस हिसाब से शांति रखो, हमने भी इनको चुप कराओ। मैंने
और मेरी बहन ने भी लगाया हुआ है। 3-3.5 लाख रुपए मूलधन हमारा, मेरा और मेरी बहन का भी इसमें डूबा हुआ सारी चीजें है। उसके द्वारा लाइसेंस दिया गया था इस संस्था को, और आज नहीं दिया गया था, 2012 का दिया हुआ है। जो मैंने पेपर्स देखे तो 2012 से जब लाइसेंस दिया हुआ है, तो क्या ये संस्था 2012 से फर्जी थी? अगर 2012 से फर्जी थी तो इतनी सरकारें चली गई, मोदी जी 2-2, 3-3 बार रह गए, तो गृह मंत्री क्या कर रहे हैं? क्या इनकी LIU कर रही है? क्या पुलिस कर रही है? 12-14 साल बाद आपको पता चल रहा है कि कंपनी फर्जी है। तो अगर ये फर्जी है तो भारत सरकार का कृषि मंत्रालय भी फर्जी है, उसके जो कृषि मंत्री रहे होंगे, जो अधिकारी हैं, वो भी सवाल है। बड़े स्तर पे, भारत देश के स्तर पर, मध्य प्रदेश ललितपुर से इसमें करोड़ों का घोटाला हुआ है, उत्तर प्रदेश में घोटाला हुआ है, उसके बाद ये चल के कंपनी यहाँ उत्तराखंड में इसने काम किया है। तो इसमें जो है देश के स्तर पर एक बड़ी दखलंदाजी की जरूरत है, और ये इसका स्तर जो इतना बड़ा है, इसमें प्रधानमंत्री की दखलंदाजी की जरूरत है, इसमें गृह मंत्री अमित शाह की दखलंदाजी की जरूरत है, कि इसमें भारत देश की, जिसमें हमारे देवभूमि की गरीब जनता भी है, ये बड़ी ठगी की शिकार हुई है। इनका पैसा वापस आना चाहिए। एक बात करें, अगर आप देखो तो जहाँ पत्रिका में हमारे साथ रहे हैं, बहुत सारी ऐसी कंपनियां लगातार आती है, कंपनियां आई है और लोगों का पैसा लेकर के गई, फिर भी हमारे लोग इसमें झांसे में क्यों आ जाते हैं? देखिए, झांसे वाली बात तो है ही नहीं। मैं तो पढ़ा लिखा आदमी हूँ, वकील हूँ, पत्रकार। अब जब आप लाइसेंस जारी कर रहे हैं, भारत सरकार का कृषि मंत्रालय, क्या है ये तो पढ़ा लिखा आदमी, जब भारत सरकार के कृषि मंत्रालय के अधीन कोई काम कर रही है, तो उसमें झांसे में कहाँ है आदमी? झांसे में कोई नहीं आया है। ये इसको गलत परिभाषित किया जा रहा है कि लोग झांसे में आए। झांसे में कोई नहीं आया है, सब लोग पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, सब लोगों ने इंक्वायरी कराई है, उसके बाद निवेश किया है। आशुतोष नेगी ने निवेश किया है, और आशुतोष नेगी तो पत्रकार है, वकील है, पढ़ा लिखा आदमी है, और ऐसे हजारों शिक्षक है, अन्य कर्मचारी है। तो सब लोगों ने इसी वजह से किया कि लाइसेंस भारत सरकार का है। अगर भारत सरकार के लाइसेंस के बाद कोई कंपनी फर्जीवाड़ा कर देती है तो भारत सरकार भी फर्जी है क्या? इसका मतलब भारत सरकार फर्जी है। अगर बात करें तो इस मामले में जब से मामला हुआ, पौड़ी में FIR दर्ज हुई है, SIT गठित हो गई है, मामला जुडिशरी में जाने की बात कर रहे हैं, क्योंकि जब तक जो जांच का बड़ा पहलू है कि किस खाते में पैसे गए हैं, कहाँ से पैसा कहाँ गया है, अब इसके बाद धरना प्रदर्शन हो रही है, सरकार कह रही है कहीं ना कहीं लोग इसमें राजनीति करने लगे। देखिए, राजनीति, मैं बोल रहा हूँ, मैं पीड़ित हूँ ना, मैं यूपीडी की टोपी उठा देता हूँ, लोग हटा दी मैंने टोपी, मैं पीड़ित हो गया। अब तो अब क्या दिक्कत है बताइए? अब बताइए, मैं पीड़ित हूँ, मैंने टोपी हटा दी, बताओ, मैं खुद पीड़ित हूँ भाई। अब इसमें राजनीति कहाँ से? ये टोपी तो मेरा भाई मेरे लिए सम्मान का विषय है। मैं अपनी पार्टी का, अपने क्रांति दल हमारा जिसने प्रदेश बना के दिया है, उसके सम्मान की हटानी हुई है मैंने। तो राजनीति हम कुछ नहीं कर रहे हैं भाइयों, और राजनीति अगर उत्तराखंड क्रांति दल को करनी आती तो सत्ता में होता उत्तराखंड क्रांति दल। हमको तो आती नहीं है राजनीति करनी, हम तो लड़ते फिरते हैं और हमको जेल भेज दिया जाता है, फर्जी मामलों में जेल भेजा जाता है, हिस्ट्री शीटर बताया जाता है। तो अगर हमें राजनीति आती तो हम तो कहीं MLA होते, MP होते। हमको तो 5-5 हज़ार वोट पड़ रहा है कि 5-5 हज़ार से ज़्यादा वोट नहीं पड़ पा रहा है MP के चुनाव में। तो हम राजनीति के कहाँ है मेरे भाई? तो ये थे मेरे साथ आशुतोष नेगी जी का कहना है कि कोई राजनीति की नहीं की जा रही है, हम खुद पीड़ित हैं, और पीड़ित होने के नाते आगे आगे देखो श्रीनगर की लगी है, फिर भी वापस जाना होगा। ये यहाँ पे जो है पास मौजूद हो, या कार्यालय में हो या घर में भी हो, तो कृपया हमारे साथ आए। ये लड़ाई पौड़ी की गरीब जनता की है, पौड़ी की गरीब माँ बहनों की लड़ाई है, और विधायक पहला नागरिक होता है विधानसभा का, ये आपका नैतिक दायित्व है कि जब पौड़ी की जनता से इतनी बड़ी ठगी हो गई, आप लोग हमारे साथ। आज हमारा जो है 46वां दिन है जो है धरने का, जो बहनें इस नगर में है, कुछ बहनें धरने पे और कुछ यहाँ आ रखी है पौड़ी, देख सकते हैं। हम तो सक्कर बनी थी
नहीं किसी के बाप का, नहीं किसी के बाप बाहर निकालो, बाहर निकालो, बाहर निकालो। नाम बताओ, नाम बताओ, नाम बताओ, हमारे आपका नहीं किसी के बाप का। जिंदाबाद, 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 नागरिक शक्ति जिंदाबाद, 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 मातृ शक्ति जिंदाबाद, जिंदाबाद। आश्वासन दे रहे हैं हम, जितनी महीने लगेंगे तुम्हारे पैसे देने को। समय चुप रही बात कर मैं आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोग आज जुलूस के रूप में बात आए हैं। इससे पहले आप सभी मेरे से मिलने की आप लोगों ने कोशिश नहीं की है, और अगर मेरे से पहले मिलते तो आज सब ज्ञापन में भेज भी देता था माननीय मुख्यमंत्री जी को, या जो उचित माध्यम था वहाँ तक में आपको ज्ञापन भेज देता। लेकिन चलो आप आज मेरे को ज्ञापन देने के बहाने पर यहाँ पर हैं, आपके साथ में हमेशा खड़ा रहूँगा क्षेत्रीय प्रतिनिधि के होने के नाते। और आप सब हमारे अपने लोग हैं, अपने परिवार के लोग हैं, तो मैं समझता हूँ कि मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं आप लोगों की मांग को रखूँ और उसके लिए जितना हो सकता है उतना प्रयास करूँगा। लेकिन आप लोगों का दुख और दर्द के साथ में हमेशा खड़ा और आपको नहीं विश्वास दिला सकते हैं। बाकी जो थकी करके चले गए आप सभी जानते हैं कि बहुत मुश्किल कार्य है कि उनको वापस लाना, लेकिन फिर भी आपके साथ में खड़ा हूँ। जो प्रयास करना हुआ उसके लिए हम प्रयास करेंगे, और प्रयास तो करना ही पड़ता है। किसी चीज को पाना है तो प्रयास करना पड़ेगा। आप अपनी तैयारी करते रहो, अपनी कोशिश करते रहो, और हम आप ज्ञापन भेजूंगा। सोना दी भेजी और अपन बोले कि बहुत मुश्किल काम से मुश्किल नहीं भेजी उन्हें आप लोग भेजी बहुत मुश्किल हो। और हम फोन कर करके बोला कि फोन भेजी थे, फोटो ना भेजी थे, मुश्किल काम नहीं भेजी। सारे आपके पास पद है, पावर है, एजेंसियाँ हैं, आप लोग कर सकते हैं इस काम को। एक बार आपको बजट आता है मत आदमी जिंदा रहेगा तो कई काम कर सकता है। आप तो मैंने विधायक जी का बहुत बहुत धन्यवाद। विधायक जी का बहुत बहुत धन्यवाद कि कम से कम जनता के सामने आए और उन्होंने आश्वासन दिया कि उस लड़ाई में वो साथ में रहेंगे। अब हम लोग यहाँ से आगे चलेंगे और उम्मीद करेंगे कि मोदी जी के माध्यम से ज्ञापन जो है जो हम उनको बाद में दे देंगे मुख्यमंत्री धामी जी को। का एक जिम्मेदारी भी है और उन्होंने भरपूर सलाह अपनी बैठक की फॉर्म आया। उन्होंने कहा ठीक है महिलाओं के पास में आता हूँ, तो शायद इससे कहीं ना कहीं मैसेज आएगा कि कम से कम हमारे मंडल मुख्यालय के पौड़ी के विधायक राजकुमार पौड़ी जी यहाँ पे आए महिलाओं के पास, उन्होंने ज्ञापन दिया है और ये उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के लिए जाएगा। तो कहीं बड़ी गर्व की बात है कि कम से कम इन महिलाओं के प्रति किसी भी जनप्रतिनिधि पहले विधायक है जिन्होंने उनका ज्ञापन स्वीकार किया है। नहीं किसी से भी मुर्दाबाद, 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 मुर्दाबाद। गरीब माँ बहनों का पैसा वापस दो, गरीब जनता का उत्पीड़न नहीं सहेंगे। हम अपने और काफी तेज हो गए और पूरे शहर का चक्कर लगा कर ये माँ बहने यहाँ पर पहुंची है। कोई पानी इन्होंने नहीं पिया है, कई माँ बहनों को चक्कर भी आ सकता है। तो आप अनुरोध है कि हम लोग आपको ज्ञापन दें और उसके बाद आज के कार्यक्रम का हम समापन कर दें। ये अंतिम इसका बैरक का है कि ज्ञापन आपको सौंपना है। आपसे अनुरोध है कृपया ज्ञापन लेने अपने कार्यालय के गेट पे पहुंचेंगे।
और अगर आप चाहते हैं कि हम कुछ लोग ऊपर आके आपको क्या अपना अनुरोध है, ये बात जिलाधिकारी पौड़ी तक पहुंचाई जाए, नहीं तो ये बहनें यहीं पे बैठी रहेंगी।